नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए भगवान विष्णु की एक सुंदर कहानी लेकर आए हैं। बहुत पहले की बात है। एक गांव में हरि नाम का एक लड़का अपनी माँ और बहन के साथ रहता था। उसके घर में गायें थी। मन से उनकी सेवा करता तथा उनसे मिलने वाले दूध को बेचकर घर का खर्च चलाता था। रोज सवेरे दूध दही लेकर दुकान पर जाता। रास्ते में भगवान विष्णु का मंदिर आता था। वह भगवान विष्णु का परम भक्त था, इसलिए दुकान पहुंचने से पहले भगवान के दर्शन जरूर करता था। दुकान पर जो ग्राहक दूध दही लेने आते, उन्हें बिना मोल भाव किए हरि कृपा बोलकर दूध दही दे देता। ग्राहक संतुष्ट होते, जिससे उसकी दुकान में अधिक मुनाफा होता और दूध दही में बरकत होती थी। माँ ने एक दिन हरि से कहा, बेटा, अब मैं बूढ़ी हो गई हूँ। मरने से पहले अपनी बहू और पोते पोतियों का मुँह देखना चाहती हूँ। बेटे ने भी अपनी माँ की बात का मान रखने के लिए विवाह कर लिया। एक दिन हरि को उठने में देर हो गई, इसीलिए समय पर दुकान पहुंचने के लिए बिना भोजन किए ही निकल गया। हरि की माँ ने अपनी बहू से कहा, बेटी, आज हरि बिना भोजन किए दुकान चला गया। तुम दुकान उसका भोजन लेकर चली जाओ। बहू जब दुकान पहुंची तो देखा उसका पति हरि की कृपा बोलकर बिना मोल भाव के ही ग्राहकों को दूध दही दे रहे हैं। शाम को वह पति से बोली, आप तो दाम से ज़्यादा ग्राहकों को हरि कृपा बोलकर दूध दही दे रहे हैं। व्यवसाय ऐसे नहीं चलता। कल से आप नहीं, मैं दुकान जाऊंगी। दूसरे दिन वह दूध दही लेकर दुकान पहुंची। ग्राहकों ने जितना दाम दिया उतना माप कर दूध दही दिया। अब उन्हें हरि नाम का उच्चारण भी दुकान में सुनाई नहीं देता था। धीरे धीरे ग्राहक कम होने लगे। शाम तक बचा दूध दही खराब होने लगा, जिससे मुनाफा भी कम हो गया। बहू अपने पति हरि से बोली, मुझे क्षमा कर दीजिए, मेरे कारण आपका इतना नुकसान हो गया। परंतु मुझे समझ में नहीं आया कि जब आप बिना मोल भाव के दूध दही बेचते तो मुनाफा होता, और मैंने जितना दाम लिया उतना सामान दिया, फिर भी मुनाफे की जगह घाटा हुआ। वह बोला, यह तो हरि की माया है। बिना हरि इच्छा के कोई कार्य नहीं होता। मेरे मुनाफे में तो स्वयं हरि का ही हाथ है। वास्तव में जब वह हरि कृपा बोलकर ग्राहकों को दूध दही देता तो सहायता के लिए दो हाथ और होते। यह देखकर बहू ने जान लिया कि सब हरि की ही कृपा है। बिना हरि इच्छा के कोई कार्य नहीं होता है। तो प्रेम से बोलिए, श्री हरि विष्णु की जय।